अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू FK आर्ट्स एंड क्राफ्ट। मैं फोजिया कंवल आज आप लोगों को डक बनाना बताऊंगी। इटालियन डो से कैसे डक बनाते हैं वो मैं आज आपको बताऊंगी। और इटालियन डो की जो हम डक बना रहे हैं वो येलो कलर में है। येलो, वाइट और ब्लैक कलर हमें चाहिए। सो लेट्स स्टार्ट। इतना सा पीस लिए, ये तो आप पे डिपेंड करता है आप कितनी बड़ी डक बनाएंगे। इतना सा पीस लिया और इसको अच्छे से पहले मैश कर लिया ताकि कोई क्रैक ना बीच में रहे। बहुत बार मैं आपको ये बता चुकी हूँ कि हम क्रैक को पहले डिफाइन कर लेते हैं कि अगर क्रैक है तो अगेन आप उसको अच्छे से हाथ से मैश कर लें ताकि आपके डो में चीज़ बनने के बाद उसमें क्रैक ना हो। पीछे से थोड़ा सा बैक साइड से पॉइंटेड होगा, आगे से थोड़ा सा यहाँ से प्रेस करना है और पीछे के साइड प्रेस करके ये इसकी टेल बनानी है। बस स्लाइडली से और एक थोड़ा सा एक्सप्रेशन इसमें दे देंगे। एक अलग से बॉल लें इसी येलो कलर में, हमें यहाँ फिट करना है। बॉल में आपने ग्लू लगा लें और इसके ऊपर बिल्कुल सेंटर से थोड़े से पीछे आपने इसको प्रेस किया। ये ऑरेंज लिया, और ये आगे से इसको प्रेस करना है। ये दो फिंगर से ये आगे अपने और पीछे से आपने इसको कट कर दिया। अब हम इसका माउथ बना रहे, थोड़ा सा प्रेस कर दीजिएगा ताकि फिर ये इसमें ये फिक्स हो जाए। ऐसे ये बीक को सेट करने के बाद आप पीछे से इसको ये यहाँ से सेट कीजिएगा। आगे से पॉइंटेड और ये इस तरफ से टूल से कर लें ताकि और ये फिक्स हो जाए, निकले नहीं। इसकी आइज़ मैंने रेडीमेड ली है, जो हम कार्टून बनाते वक्त ये आइज़ यूज़ करते हैं। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि आपने ये वाइट लिया और छोटा सा इस पे ये ब्लैक। अब इसका साइज़ बड़ा छोटा ये आपके डक पे डिपेंड करता है। अब हम इसकी फीदर बनाएंगे साइड में लगाने के लिए, दोनों का साइज सेम हो। ये आपने राउंड हाथ से प्रेस किया, ये ऊपर की तरफ और ये थोड़ा सा हाथ से प्रेस करके ये दोनों का साइज देख लीजिए। ये देखिए ऐसे ग्लू हम ज़रूर लगाते हैं कि ये ड्राई होने के बाद फिर ये कहीं निकल ना जाए।
जब आप ये फीदर लगा देंगे तो इसकी यहाँ से शेप दे दीजिएगा या स्लाइटली कटिंग। ये दोनों फीदर लगाने के बाद अगेन आप इसकी टेल चेक कर लीजिए कि ये बैक साइड से उठी हुई हो। हमारी डक रेडी है पॉन्ड में अपने डकलिंग के साथ। मुझे उम्मीद है आज आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।